इतना शीतल जल, ये कौन सा स्थान है बेटी? ये है बाण गंगा, पानी अमृत समान, होत तन मन पावन, करो यहाँ स्नान। मठ मंदिर मिट्टी को करो आगे प्रस्थान, चरण बाजू का बुआई जाने महिमा जहां। मैया जग कल्याणी, माफ करना मेरी भूल, मैंने माथे पे लगाई तेरे चरणों की धूल। अरे यहाँ तलक तो लाई, बेटी आगे भी ले जाओ ना। मैं परदेसी हूँ, पहली बार आया हूँ, दर्शन करने मैया के दरबार आया हूँ।